1 मार्च से फिर बदलेगा मौसम का मिजाज, बारिश से होगा बुरा हाल। देश में उत्तर भारत समेत कई इलाकों में बारिश की गतिविधियां बढ़ गई हैं। बीते 2 दिनों की तरह आज भी यहां कहीं हल्की तो कहीं बारिश होने के आसार नजर आ रहे हैं। आज जहां एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस पूर्वी जम्मू और कश्मीर में दूर जा रहा है, वहीं एक चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र उत्तर प्रदेश के मध्य भागों में स्थित है। झारखंड और पूर्व मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, असम और मेघालय में बारिश व बादल छाए रह सकते हैं। बीते 24 घंटों में उत्तर प्रदेश में कुछ जगहों पर हल्की से मध्यम बारिश देखी गई। उत्तरी छत्तीसगढ़ में कई जगह ओलावृष्टि हुई है। रविवार को अंबिकापुर, पेड्रा और आसपास के इलाकों में बारिश के साथ बड़े आकार के ओले गिरे। इस बदले मौसम का असर प्रदेश में 25 फरवरी तक रहेगा। इससे प्रदेश के उत्तरी हिस्से में बारिश और ओले गिरेंगे। अगले कुछ दिन मौसम साफ रहेगा, लेकिन 27 फरवरी को हिमालय क्षेत्र में बने रहे एक नए पश्चिमी विक्षोभ से उत्तरी और मध्य भारत समेत छत्तीसगढ़ में मार्च की शुरुआत में फिर बारिश होने की संभावना है। पेड्रा रोड में करीब 20 मिलीमीटर और मरवाही में 10 मिलीमीटर बारिश हुई। मौसम के इस बदलाव के बावजूद प्रदेश में दिन का तापमान ज्यादातर जगहों पर ज्यादा रहा। रविवार को रायपुर का अधिकतम तापमान 32.4 डिग्री रहा। यह सामान्य से 1 डिग्री अधिक है। नमी की वजह से न्यूनतम तापमान 20 डिग्री रहा। यह सामान्य से 2 डिग्री अधिक है। राज्य के अन्य जगहों पर तापमान 27 से 32 डिग्री के बीच रहा। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार अगले 24 घंटे के दौरान सोमवार को बिलासपुर, कोरिया, बलरामपुर, अंबिकापुर और सरगुजा में हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। रायपुर समेत बलौदा बाजार, मंदिर हसौद आदि इलाकों में भी हल्की बारिश हो सकती है। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।